ମୋ ଭଏସ୍ ସ୍କ୍ରିନ୍ ଭଲସେ ଶୁଭାଯାଉଛି ତ ନା କ'ଣ ଅସୁବିଧା ଅଛି? ଦେଖ ଆଜି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା କ'ଣ ନା କରେଣ୍ଟ ବେସିକ୍ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକାଲର ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଟପିକ୍ କ'ଣ? ବେସିକ୍ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକାଲର ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଟପିକ୍ କ'ଣ? କରେଣ୍ଟ। ତମେ ଯେକୌଣସି ଏକ୍ଜାମିନେସନ୍ ଦିଅ କରେଣ୍ଟରୁ ଦୁଇଟା କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କମ୍ପଲସରି ଆସିବ, କରେଣ୍ଟରୁ ଦୁଇଟା କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କମ୍ପଲସରି ଆସିବ। ଏବେ ମନ ଦେଇକି ଶୁଣ, କରେଣ୍ଟ କ'ଣ? କରେଣ୍ଟ କାହାକୁ କହିବା ନା ଦ ଫ୍ଲୋ ଅଫ୍ ଚାର୍ଜ। ଗୋଟେ କଣ୍ଡକ୍ଟରରେ ଚାର୍ଜ ଫ୍ଲୋ ହେବାକୁ ଆମେ କହିବା କରେଣ୍ଟ। କରେଣ୍ଟ କାହାକୁ କହିବା ନା ଗୋଟେ କଣ୍ଡକ୍ଟରରେ ଚାର୍ଜ ଫ୍ଲୋ ହେବାକୁ ଆମେ କହିବା କରେଣ୍ଟ। ଇଏ କରେଣ୍ଟକୁ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟେଡ୍ କରାଯାଉଛି ଆଇ ଦ୍ୱାରା। ଇଏ କରେଣ୍ଟର ଗୋଟେ ଫର୍ମୁଲା ଅଛି, ଆଇ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଚାର୍ଜ ବାଇ ଟାଇମ୍, ନହେଲେ କ୍ୟୁ ବାଇ ଟାଉ ଟି ବୋଲି କହୁଛନ୍ତି। ଏ କରେଣ୍ଟର ୟୁନିଟ୍ କ'ଣ? ତିନିଟା ୟୁନିଟ୍, ଗୋଟେ ହେଉଛି ଆମ୍ପିୟର, ଗୋଟେ ହେଉଛି କୁଲମ୍ ପର୍ ସେକେଣ୍ଡ, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଉଛି ଭୋଲ୍ଟ ପର୍ ଓମ୍। ଚାରିଟା କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କହିଲି। କରେଣ୍ଟ କହିଲେ କ'ଣ ବୁଝିବ ନା ଗୋଟେ କଣ୍ଡକ୍ଟରରେ ଚାର୍ଜ ଫ୍ଲୋ ହେବାକୁ କହିବା କରେଣ୍ଟ। ଗୋଟେ କରେଣ୍ଟ କାହାକୁ କହିବା ନା ଗୋଟେ କଣ୍ଡକ୍ଟରରେ ଚାର୍ଜ ଫ୍ଲୋ ହେବାକୁ କରେଣ୍ଟ, ତାକୁ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟେଡ୍ କରାଯାଉଛି ଆଇ ଦ୍ୱାରା। କରେଣ୍ଟର ଫର୍ମୁଲା ହେଉଛି ଆଇ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କ୍ୟୁ ବାଇ ଟି। କରେଣ୍ଟର ତିନିଟା ୟୁନିଟ୍ ଅଛି, ଗୋଟେ ହେଉଛି ଆମ୍ପିୟର, କରେଣ୍ଟର ତିନିଟା ୟୁନିଟ୍, ଗୋଟେ ହେଉଛି ଆମ୍ପିୟର, ଗୋଟେ ହେଉଛି କୁଲମ୍ ପର୍ ସେକେଣ୍ଡ, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଉଛି ଭୋଲ୍ଟ ପର୍ ଓମ୍। କହିଲ କରେଣ୍ଟ କାହାକୁ କହିବା? କରେଣ୍ଟକୁ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟେଡ୍ କେମିତି କରାଯାଉଛି? କରେଣ୍ଟର ଫର୍ମୁଲା କ'ଣ? କରେଣ୍ଟର ତିନିଟା ୟୁନିଟ୍ କ'ଣ? ଦେଖ ସ୍କ୍ରିନ୍ ଶୋ ହଉଛି ତ? ଦେଖ କରେଣ୍ଟର ଚାରିଟା କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କହିଲି। କରେଣ୍ଟ କାହାକୁ କହିବା? ଗୋଟେ କଣ୍ଡକ୍ଟରରେ ଚାର୍ଜ ଫ୍ଲୋ ହେବାକୁ କହିବା କରେଣ୍ଟ, ତାକୁ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟେଡ୍ କରାଯାଉଛି ଆଇ ଦ୍ୱାରା। କରେଣ୍ଟର ଫର୍ମୁଲା ହେଉଛି ଚାର୍ଜ ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ ଟାଇମ୍। କରେଣ୍ଟର ତିନିଟା ୟୁନିଟ୍, ଗୋଟେ ହେଉଛି ଆମ୍ପିୟର, ଗୋଟେ ହେଉଛି କୁଲମ୍ ପର୍ ସେକେଣ୍ଡ, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଉଛି ଭୋଲ୍ଟ ପର୍ ଓମ୍। ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ଚାରିଟା କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ପଚାରିବ, 1 କିଲୋ ଆମ୍ପିୟରକୁ କେତେ ଆମ୍ପିୟର କହିବା ନା 1 କିଲୋ ଆମ୍ପିୟରକୁ 1 କିଲୋ ଆମ୍ପିୟରକୁ 10^3 ଆମ୍ପିୟର, 1 ମେଗା ଆମ୍ପିୟରକୁ 10^6 ଆମ୍ପିୟର, 1 ମିଲି ଆମ୍ପିୟର କୁ କହିବା 10^-3 ଆମ୍ପିୟର, 1 ମାଇକ୍ରୋ ଆମ୍ପିୟର କୁ କହିବା 10^-6 ଆମ୍ପିୟର, 1 ନାନୋ ଆମ୍ପିୟର କୁ କହିବା 10^-9 ଆମ୍ପିୟର, 1 ପିକୋ ଆମ୍ପିୟର କୁ କହିବା 10^-12 ଆମ୍ପିୟର। ଇଏ 6ଟା କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ରୁ ପ୍ରିଫିକ୍ସରୁ ଗୋଟେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ପଚାରୁଛି। ପଚାରିବ 1 କିଲୋ ଆମ୍ପିୟର କୁ କେତେ ଆମ୍ପିୟର କହିବା ନା 10^3 ଆମ୍ପିୟର, 1 ମିଲି ଆମ୍ପିୟର କୁ କେତେ ଆମ୍ପିୟର କହିବା ନା 10^6 ଆମ୍ପିୟର, 1 ମେଗା ଆମ୍ପିୟର କହିବା 10^6 ଆମ୍ପିୟର, 1 ମିଲି ଆମ୍ପିୟର କୁ କେତେ ଆମ୍ପିୟର କହିବା ନା 10^-3 ଆମ୍ପିୟର, 1 ମାଇକ୍ରୋ ଆମ୍ପିୟର କୁ କେତେ କହିବା ନା 10^-6 ଆମ୍ପିୟର,
वन नानो एम्पियर को केते कहिबा 10 टू द पावर माइनस 9 एम्पियर, वन पिको एम्पियर को केते कहिबा ना 10 टू द पावर माइनस 12 एम्पियर। कहिलो 1 किलो एम्पियर केते एम्पियर, 1 मेगा एम्पियर, 1 मिली एम्पियर, 1 माइक्रो एम्पियर, 1 नैनो एम्पियर, 1 पिको एम्पियर। वेरी गुड। तापरे आउ दीटा क्वेश्चन पचारिबो करंट रो आउ अलग डेफिनेशन कोन अछि ना करंट कहा को कहिबा गोटे इलेक्ट्रॉन फ्लो हबो जोठी गोटे पर्टिकुलर डायरेक्शन ने जदि इलेक्ट्रॉन फ्लो हला आमे ताकु कहिबा करंट। करंट कहा को कहिबा ना द फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन इन पर्टिकुलर डायरेक्शन गोटे मटेरियल हो गोटे सब्सटेंस हो जे कोनोसी जगह इक्विपमेंट हो जे कोनोसी जगह रे गोटे पर्टिकुलर डायरेक्शन ने जदि इलेक्ट्रॉन फ्लो हला ताकु आमे कहिबा करंट। करंट कहा को कहिबा ना गोटे इलेक्ट्रॉन टा गोटे पर्टिकुलर डायरेक्शन ने जदि फ्लो हला ताकु आबे कहिबा करंट। करंट रो आउ गोटे सेकंड फार्मूला होची आई इज इक्वल टू जोटा क्यू बाय टी, क्यू बदल पुट करिवो एन इनटू ई। एन होची कोन ना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ई होची कोन ना गोटे इलेक्ट्रॉन नो चार्ज केते ना 1.6 इनटू 10 टू द पावर माइनस 19 कूलम। कहलो करंट रो आउ गोटे डेफिनेशन कोन फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन पर्टिकुलर डायरेक्शन। करंट रो आ गोटे फार्मूला कोन एन इनटू ई डिवाइडेड बाय टी। करंट रो इंट्रोडक्शन पार्ट रो समस्ते क्लियर ना कार कोडे डाउट रहला क्लियर ना नहीं। तापर देखो रिक्वायरमेंट ऑफ फ्लो ऑफ करंट पचारला रिक्वायरमेंट ऑफ फ्लो ऑफ करंट पचारिबो करंट फ्लो करिया पई कोन कोन रिक्वायरमेंट अछि ना करंट जो जगह रे फ्लो करिवो सेठी दीटा रिक्वायरमेंट अछि गोटे मिनिमम रिक्वायरमेंट आ गोटे होची मैक्सिमम रिक्वायरमेंट। पचारिबो करंट फ्लो करिया पई मिनिमम रिक्वायरमेंट कोन ना करंट फ्लो करिया पई मिनिमम रिक्वायरमेंट होची दीटा जिंसो गोटे होची वोल्टेज सोर्स आ गोटे होची कंडक्टर। पचारिबो करंट फ्लो करिया पई मिनिमम रिक्वायरमेंट कोन ना मिनिमम रिक्वायरमेंट होची दुई गोटे होची वोल्टेज सोर्स आ गोटे होची कंडक्टर। पचारिबो मैक्सिमम रिक्वायरमेंट केते ना दुई रो अधिक हेले आमे कहिबा मैक्सिमम रिक्वायरमेंट टू और मोर। कोन कोन गोटे करंट फ्लो पे दरकार ना गोटे वोल्टेज सोर्स दरकार गोटे कंडक्टर दरकार गोटे स्विच दरकार गोटे जे कोनसी डिवाइस लगे परबो लोड लगे परबो लाइट हो बॉल हो फैन हो। पचारिबो कोन करंट फ्लो पे मिनिमम रिक्वायरमेंट कोन दुई कोन कोन एग्जांपल गोटे वोल्टेज सोर्स आ गोटे कंडक्टर। करंट फ्लो करिया पई मैक्सिमम रिक्वायरमेंट कोन ना टू और मोर देन गोटे होची वोल्टेज सोर्स गोटे कंडक्टर गोटे स्विच जे कोनसी लोड डिवाइस गोटे लगे परबो। कहलो करंट फ्लो करिया पई मिनिमम रिक्वायरमेंट केतरा जिंस दरकार कोन कोन मैक्सिमम रिक्वायरमेंट केतरा कौन कौन वेरी गुड। तापरे फ्लो ऑफ करंट इन ए मीडियम पचारिबो करंट कौन जानिले करंट फ्लो होबा पई कौन कौन जिंस हमकु दरकार तापरे जानिबा एमिति को मीडियम अछि से जगह रे करंट फ्लो होबो। करंट बनो इच्छा सब मीडियम रे फ्लो हेई परिबो ना करंट फ्लो होबा पई किछि स्पेसिफिक मीडियम अछि। फर्स्ट क्वेश्चन कोन
करंट जदि कंडक्टर रे फ्लो होउची सेति पई रिस्पोंसिबल किए इलेक्ट्रॉन पचारिबो कंडक्टर रे फ्लो करंट फ्लो होबा पई किए रिस्पोंसिबल इलेक्ट्रॉन सेमीकंडक्टर रे जो करंट फ्लो होउची ता जको किए रिस्पोंसिबल होल इन्सुलेटर रे करंट फ्लो होउनी ता पई जीरो सॉलिड रे कहा जको करंट फ्लो होउची इलेक्ट्रॉन जको लिक्विड रे कहा जको करंट फ्लो होउची पॉजिटिव एंड नेगेटिव आयन जको गैस रे कहा जको करंट फ्लो होउची ना इलेक्ट्रॉन पॉजिटिव आयन आउ नेगेटिव आयन जको डिस्चार्ज ट्यूब जको कोन कोड फ्लो होउची ना इलेक्ट्रॉन एंड पॉजिटिव आयन आउ मेटल रे कहा जको ना इलेक्ट्रॉन जको मन रखिबो जे कोनसे मीडियम रे करंट फ्लो होउची किए रिस्पोंसिबल जदि कंडक्टर मेटल सॉलिड देला तापे इलेक्ट्रॉन दाई जदि लिक्विड पचारला तापे पॉजिटिव आयन नेगेटिव आयन दाई जदि गैसेस पचारला ता जगु इलेक्ट्रॉन पॉजिटिव आयन आउ नेगेटिव आयन दाई जदि डिस्चार्ज ट्यूब पचारला तापे किए इलेक्ट्रॉन पॉजिटिव आयन दाई जदि सेमीकंडक्टर पचारला ता जगु किए करंट फ्लो पे होल्टा दाई कहलो गोटे कंडक्टर रे करंट फ्लो जो होजि ता जगु किए रिस्पोंसिबल सेमीकंडक्टर रे इंसुलेटर रे सॉलिड रे लिक्विड रे पॉजिटिव आयन और नेगेटिव आयन गैसेस रे गैस रे जो हमर गैस जो हाइड्रोजन हीलियम एगुरा नहीं करंट फ्लो होनी गैस पावर प्लांट गुरा जो जियोथर्मल ले सेटा गैस प्रेशर के बोल लो ऑयल प्रेशर के बोल गैस प्रेशर के बोल आइडेंटिफिकेशन पचारे थला फिगर टा हाँ एटा को केबल लो फिगर टा हाँ हाँ ठीक अच्छे अब मेटल ले कहा जोगु फ्लो हबो वेरी गुड तापरे मेजरमेंट ऑफ करंट पचारिबो करंट मापिया पई आमको को इंस्ट्रूमेंट दरकार अथवा के हमें केमिति कनेक्शन करिबा सुनो मेजरमेंट ऑफ करंट पचारिबो करंट मापिया पई जो इंस्ट्रूमेंट व्यवहार करा जाउची ता ना होची एमीटर पचारिबो करंट मापिया पई को इंस्ट्रूमेंट व्यवहार करा जाउची ना एमीटर एमीटर को केमिति कनेक्शन करा जाउची ना एमीटर को सीरीज कनेक्शन करा जाउची थर्ड क्वेश्चन एमीटर रो इंटरनल रेजिस्टेंस केते ना इंटरनल रेजिस्टेंस होची वेरी लो पचारिबो कोन बाय एमिटर रो इंटरनल रेजिस्टेंस बेरिलो ना आई इज इक्वल टू वी बाय आर जदी रेजिस्टेंस कमिबो करंट अधिक फ्लो होबो मैक्सिमम रीडिंग दे पारिबो भलो मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंट करि पारिबो पचारिबो करंट मापिबा पई को इंस्ट्रूमेंट ना एमिटर एमिटर को को भले सर्किट रे कनेक्शन करा जाउची ना सीरीज रे पचारिबो एमिटर रो इंटरनल रेजिस्टेंस केते ना वेरी लो पचारिबो पूरा स्मॉल अमाउंट करंट अछि से मिली एम्पियर देखेबो कि माइक्रो एम्पियर देखेबो ए स्मॉल अमाउंट करंट को मेजर करिया पई को इंस्ट्रूमेंट ना गाल्वानोमीटर पचारिबो ए गाल्वानोमीटर को केमिति कनेक्शन करा जाउची ना गाल्वानोमीटर को पैरेलल कनेक्शन करा जाउची ए गाल्वानोमीटर कोठी यूज करा जाउची ना जतेको ब्रिज सर्किट क्वेश्चन ब्रिज सर्किट रे आमे गाल्वानोमीटर को व्यवहार करा जाउची आउ दीटा इंस्ट्रूमेंट अछि जहा साज्य रे मध्ये आमे करंट मापी पारु छे ताना होची मल्टीमीटर एंड क्लैंपोमीटर पचारिबो करंट मापिया पई तीनटा इंस्ट्रूमेंट कोन एमीटर मल्टीमीटर आउ क्लैंपोमीटर जदी स्थिर एमीटर कथा धरा जाय कोन एमीटर ना एमीटर को सीरीज कनेक्शन करा जाउची एमीटर को इंटरनल रेजिस्टेंस वेरी लो रहउची आउ जदी स्मॉल अमाउंट ऑफ करंट ताको मेजर करिया पई आमे कौन करुचे ना गाल्वानोमीटर व्यवहार करुचे गाल्वानोमीटर को पैरेलल कनेक्शन करा जाउची गाल्वानोमीटर व्हिस्टन ब्रिज रे यूज करा जाउची कहलो करंट को मेजर करिया पई को इंस्ट्रूमेंट व्यवहार करा जाउची आउ गोटे अछि मीटर छाड़ देलो वेरी गुड केमिति कनेक्शन करा जाउची एमीटर को सर्किट रे एमीटर रो इंटरनल रेजिस्टेंस केते
very low comb रखा जाऊजी I is equal to V by R. Resistance low रखिले current अधिक flow हो बो. Meter टा maximum reading नहीं पारी वो एवं भलो reading नो बो. अब galvanometer को कौन पे व्यवहार करा जाऊँ ची? Galvanometer circuit रे को बड़ा connection करा जाऊँ ची? Galvanometer coat use करा जाऊँ ची? हाँ. Very good. तापरे effect of current. जो जगह रे current flow हो बना, से जगह रे एक चारी प्रकार effect देखे. बहुत प्रकार effect देखो हुची. Mainly एक चारी टा effect देखे बो. गोटे हुची heating effect. तारो other ना कौन ना thermal effect. आउ गोटे हुची magnetic effect. आउ गोटे हुची chemical effect. आउ गोटे हुची ray effect. पचारी बो. जो जगह रे करंट फ्लो होची सेती केतुटा इफेक्ट प्रोड्यूस होची ना सेती चारिटा बेसिकली इफेक्ट प्रोड्यूस होची गोटे होची हीटिंग इफेक्ट गोटे होची मैग्नेटिक इफेक्ट गोटे होची केमिकल इफेक्ट आ गोटे होची रे इफेक्ट कहलो जो जगह रे करंट फ्लो होची से जगह रे केतुटा इफेक्ट देखो होची कौन कौन हाँ हाँ कहो शुन हाला देखो हिटिंग इफेक्ट कौन गोटे कंडक्टर रे करंट फ्लो हले गोटे कंडक्टर रे कि गोटे रेजिस्टिव वायर रे करंट फ्लो हले जो इफेक्ट प्रोड्यूस हो ता ना होची हिटिंग इफेक्ट तुमको क्वेश्चन कौन आसीबो पचारीबो हिटिंग इफेक्ट रे कोल लॉ व्यवहार करा जाउची ना हिटिंग इफेक्ट रे जूल्स लॉ व्यवहार करा जाउची हीटिंग इफेक्ट रो फार्मूला कौन ना एच इज इक्वल टू आई स्क्वायर आर टी पचारिबो हीटिंग इफेक्ट रो एग्जांपल कौन हीटर आयरन इलेक्ट्रिक वाल्व ए सब हीटिंग इफेक्ट रो एग्जांपल एथरो तमरो प्रॉब्लम पचारिबो पचारिबो गोटे सर्किट रे करंट फ्लो होची 2 एंपियर रेजिस्टेंस होची 2 ओम आ टाइम देची 2 सेकंड पे फ्लो हेले से कंडक्टर रे केते की हीट प्रोड्यूस होबो एच इज इक्वल टू आई स्क्वायर आर टी डायरेक्ट फार्मूला पके फुट करिबो हीटिंग इफेक्ट रो तीनटा क्वेश्चन कौन हीटिंग इफेक्ट रे कोल लॉ व्यवहार करा जाउची ना जूल्स लॉ हीटिंग इफेक्ट रो फार्मूला कौन एच इज इक्वल टू आई स्क्वायर आर टी हीटिंग इफेक्ट रो एग्जांपल कौन हीटर आयरन इलेक्ट्रिक वाल्व रे सब हीटिंग इफेक्ट रो एग्जांपल कहलो हीटिंग इफेक्ट रे कोल लॉ व्यवहार करा जाउची हीटिंग इफेक्ट रो फार्मूला कौन एग्जाम्पल कौन हीटिंग इफेक्ट रो वेरी गुड तापर होची मैग्नेटिक इफेक्ट मैग्नेटिक इफेक्ट कौन गोटे कॉइल ले जदी सप्लाई दबो गोटे इंडक्टर अछि कि जे कोनसी वाइंडिंग अछि कि कॉइल अछि ताको जदी सप्लाई दबो जदी जो मैग्नेटिक फ्लक्स प्रोड्यूस होबो ताको कहिबा मैग्नेटिक इफेक्ट गोटे कॉइल रे जदी सप्लाई दबो सेठी जो इफेक्ट प्रोड्यूस होबो ता ना होबो मैग्नेटिक इफेक्ट क्वेश्चन तीनटा कोन पचारियो मैग्नेटिक इफेक्ट रो मैग्नेटिक इफेक्ट रे को लॉ व्यवहार करा जाउची ना फैराडेज लॉ पचारिबो मैग्नेटिक इफेक्ट रे को लॉ व्यवहार करा जाउची ना फैराडेज लॉ फार्मूला कोन मैग्नेटिक इफेक्ट रो ई इज इक्वल टू इंड्यूस ईएमएफ रे कैलकुलेशन करा जाउची ई इज इक्वल टू एन इनटू डी फाई बाय डीटी एन कोन ना नंबर ऑफ टर्न d5/dt कोन ना रेट ऑफ चेंज ऑफ फ्लक्स पचारिबो मैग्नेटिक इफेक्ट पै कोल लॉ फैराडेज लॉ फार्मूला कोन फैराडेज लॉ रो ना e इज इक्वल टू n इनटू d5/dt मैग्नेटिक इफेक्ट रो एग्जांपल कोन को जगह रे मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस होची जतक इलेक्ट्रिकल मशीन ट्रांसफार्मर मोटर जनरेटर इंडक्शन मोटर ए सब इलेक्ट्रिकल मशीन रे मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस होची कहलो मैग्नेटिक इफेक्ट हां मैग्नेटिक इफेक्ट रे कोल लॉ व्यवहार करा जाउची फार्मूला कौन फार्मूला कौन ई इज इक्वल टू एन इनटू डी फाई बाय डी टी एग्जांपल कौन मैग्नेटिक इफेक्ट वो जगह रहउची
ଭେରି ଗୁଡ୍ ତାପରେ ହଉଛି କେମିକାଲ ଇଫେକ୍ଟ ଏ କେମିକାଲ ଇଫେକ୍ଟ କ'ଣ ମନେକର ମୋ ପାଖରେ ଗୋଟେ କଣ୍ଟେନର ଅଛି ସେ କଣ୍ଟେନର ଭିତରେ କ'ଣ ମୁଁ କିଛି ସଲ୍ୟୁସନ୍ ଦେଇଛି ଆଉ ସେ ଭିତରେ ମୁଁ ଦୁଇଟା ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋଡ୍ ଭର୍ତ୍ତି କରିଛି ମୋ ପାଖରେ ଗୋଟେ କଣ୍ଟେନର ଅଛି ସେ କଣ୍ଟେନର ଭିତରେ କିଛି ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋଲାଇଟ୍ ବା ସଲ୍ୟୁସନ୍ ରଖିଛି ସେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋଲାଇଟ୍ ଭିତରେ କ'ଣ ମୁଁ ଦୁଇଟା ରଡ୍କୁ ଗୋଟେ ଏନୋଡ୍ ରଡ୍ ଗୋଟେ କ୍ୟାଥୋଡ୍ ରଡ୍ ଏଣ୍ଟ୍ରି କରିଛି ସେ ଏନୋଡ୍ ରଡ୍କୁ ଆଉ କ୍ୟାଥୋଡ୍ ରଡ୍କୁ ଯଦି ମୁଁ ମୋତେ ଗୋଟେ ଡିସି ସପ୍ଲାଏ ସହିତ କନେକ୍ଟ କରୁଛି ସେଠି ଯୋଉ ରିଆକ୍ସନ୍ ଯୋଉ ଇଫେକ୍ଟ ଦେଖେଇବ ତା ନାଁ ହେଉଛି କେମିକାଲ ଇଫେକ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କ'ଣ ପଚାରିବ କେମିକାଲ ଇଫେକ୍ଟ ଯଦି କ'ଣ ନା ଗୋଟେ କଣ୍ଟେନର ଅଛି କଣ୍ଟେନର ଭିତରେ କିଛି ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋଲାଇଟ୍ ଅଛି ସେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋଲାଇଟ୍ ଭିତରେ ମୁଁ କିଛି ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋଡ୍ ଭର୍ତ୍ତି କରିଛି ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋଡ୍ କୁ ସପ୍ଲାଏ ଗୋଟେ ଡିସି ସପ୍ଲାଏ ଦଉଛି ସେତେବେଳେ ଯାହା ବି ରିଆକ୍ସନ୍ ହଉ ଯାହା ବି ଇଫେକ୍ଟ ଦେଖେଇବ ତା ନାଁ ହେଉଛି କେମିକାଲ ଇଫେକ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ତିନିଟା କ'ଣ ପଚାରିବ ନା କେମିକାଲ ଇଫେକ୍ଟରେ କୋଉ ଲ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଉଛି ନା ଫାରେଡେଜ୍ ଲ ଅଫ୍ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋଲିସିସ୍ ପଚାରିବ ପଚାରିବ କେମିକାଲ ଇଫେକ୍ଟରେ କୋଉ ଲ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଉଛି ନା ଫାରେଡେଜ୍ ଲ ଅଫ୍ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋଲିସିସ୍ କେମିକାଲ ଇଫେକ୍ଟର ଫର୍ମୁଲା କ'ଣ ନା ଏମ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜେଡ୍ ଆଇ ଟି ଏମ୍ କ'ଣ ନା ମାସ୍ ଡିପୋଜିଟେଡ୍ ଜେଡ୍ କ'ଣ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋ କେମିକାଲ ଇକ୍ୱିଭାଲେଣ୍ଟ ଆଇ କ'ଣ ନା କରେଣ୍ଟ ଟି କ'ଣ ଟାଇମ୍ ପଚାରିବ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ କୋଉଠି ନା କେମିକାଲ ଇଫେକ୍ଟ କୋଉଠି ବ୍ୟବହାର କରାଯାଉଛି ନା ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋ ପ୍ଲେଟିଂ ଆଉ ଗୋଟେ ହେଉଛି ବ୍ୟାଟେରୀ ଚାର୍ଜିଂରେ ଆମର ବ୍ୟବହାର କରାଯାଉଛି କହିଲ କେମିକାଲ ଇଫେକ୍ଟ ପାଇଁ କୋଉ ଲ କେମିକାଲ ଇଫେକ୍ଟ ର ଫର୍ମୁଲା କ'ଣ ଏମ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ୍ ଭେରି ଗୁଡ୍ ଆଉ ଗୋଟେ ରହିଲା ରେ ଇଫେକ୍ଟ ଏ ରେ ଇଫେକ୍ଟ କ'ଣ ଯେତକ ମେଡିକାଲ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିରେ ଯୋଉ ଇଫେକ୍ଟ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଉଛି ତା ନାଁ ରେ ଇଫେକ୍ଟ ଆଲଫାରେ ହଉ ବିଟାରେ ହଉ ଗାମାରେ ହଉ ମେଡିକାଲ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିରେ ଯୋଉ ଇଫେକ୍ଟ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଉଛି ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ କରେଣ୍ଟକୁ ନେଇକି ତା ନାଁ ହେଉଛି ରେ ଇଫେକ୍ଟ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଆଲଫାରେ ବିଟାରେ ଗାମାରେ କହିଲ ରେ ଇଫେକ୍ଟର ତିନିଟା ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ରେ ଇଫେକ୍ଟର ତିନିଟା ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ କୁହ କ'ଣ ଶୁଭା ଯାଉନି ବିଟାରେ ଗାମାରେ ମୋ ଭଏସ୍ ଶୁଭୁଛି ନା ସମସ୍ତିଙ୍କି ନା କାହାକୁ ଶୁଭୁନି ଦେଖ ତାପରେ ହଉଛି କରେଣ୍ଟ ଫ୍ଲୋ ଇନ୍ ଏ କଣ୍ଡକ୍ଟର ମନେ ରଖିବ ଗୋଟେ କଣ୍ଡକ୍ଟରରେ ଯେତେବେଳେ କରେଣ୍ଟ ଫ୍ଲୋ ହଉଛି ପଜିଟିଭରୁ ନେଗେଟିଭ ନହେଲେ ହାୟର ପଟେନ୍ସିଆଲରୁ ଲୋୟର ପଟେନ୍ସିଆଲ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କ'ଣ ପଚାରିବ ଯେତେବେଳେ ଗୋଟେ କଣ୍ଡକ୍ଟରରେ କରେଣ୍ଟ ଫ୍ଲୋ ହେଉଛି କୁଆଡୁ କୁଆଡେ ନା କଣ୍ଡକ୍ଟରରେ ଯେତେବେଳେ କରେଣ୍ଟ ଫ୍ଲୋ ହେଉଛି ହାୟର ପଟେନ୍ସିଆଲରୁ ଲୋୟର ପଟେନ୍ସିଆଲ ନହେଲେ ପଜିଟିଭ ଟର୍ମିନାଲରୁ ନେଗେଟିଭ ଟର୍ମିନାଲ କିନ୍ତୁ ଗୋଟେ କଣ୍ଡକ୍ଟରରେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ ଫ୍ଲୋ ହେବ ଲୋୟର ପଟେନ୍ସିଆଲରୁ ହାୟର ପଟେନ୍ସିଆଲ ନହେଲେ ନେଗେଟିଭ ଟର୍ମିନାଲରୁ ପଜିଟିଭ ଟର୍ମିନାଲ ପଚାରିବ ଗୋଟେ କଣ୍ଡକ୍ଟର ଅଛି ସେଥିରୁ କରେଣ୍ଟ କୁଆଡୁ କୁଆଡୁ ଫ୍ଲୋ ହେଉଛି ନା ପଜିଟିଭ ଟର୍ମିନାଲରୁ ନେଗେଟିଭ ଟର୍ମିନାଲ ନହେଲେ ଏମିତି ଲେଖିଥିବ ହାୟର ପଟେନ୍ସିଆଲରୁ ଲୋୟର ପଟେନ୍ସିଆଲ ଗୋଟେ କଣ୍ଡକ୍ଟରରେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ କୁଆଡୁ ଫ୍ଲୋ ହେଉଛି ନା ନେଗେଟିଭ ଟର୍ମିନାଲରୁ ପଜିଟିଭ ଟର୍ମିନାଲ ନହେଲେ ଲୋୟର ପଟେନ୍ସିଆଲରୁ ହାୟର ପଟେନ୍ସିଆଲ କହିଲ ଗୋଟେ କଣ୍ଡକ୍ଟରରେ ଯୋଉ କରେଣ୍ଟ ଫ୍ଲୋ ହେଉଛି କୁଆଡୁ କୁଆଡିକି ନହେଲେ ଆଉ କ'ଣ କହିପାରିବା ହାୟର ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ ଯୋଉ ଗୋଟେ କଣ୍ଡକ୍ଟରରେ ଫ୍ଲୋ ହେଉଛି ଭେରି ଗୁଡ୍ ହଁ ମୁଁ କହିଲି ମୋ ପାଖରେ ଏ ଯୋଉ ଡାଇଗ୍ରାମଟା ଦେଖ ମୋ ପାଖରେ ଦୁଇଟା କଣ୍ଡକ୍ଟର ଅଛି ଆଜି ମୁଁ କର ତମ ହାତର ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍ର ଦୁଇଟା ଫିଙ୍ଗରକୁ ଆଇଡେଣ୍ଟିଫିକେସନ କର ମୋ ପାଖରେ ଦୁଇଟା କଣ୍ଡକ୍ଟର ଅଛି ଗୋଟେ କଣ୍ଡକ୍ଟର ହେଉଛି ୱାନ୍ ଆଉ ଗୋଟେ କଣ୍ଡକ୍ଟର ହେଉଛି ଟୁ ମାନେ ଗୋଟେ କଣ୍ଡକ୍ଟରରେ କେତେ କରେଣ୍ଟ ଫ୍ଲୋ ହେଉଛି ଆଇ ୱାନ୍ ଆଉ ଗୋଟେ କଣ୍ଡକ୍ଟରରେ ଆଇ ଟୁ କରେଣ୍ଟ ଫ୍ଲୋ ହେଉଛି
को डिरेक्शन रे ना सेम डिरेक्शन रे मु कहले मो फिंगर रे इमेजिन करो दीटा कंडक्टर अछि दीटा अंगुटी को दीटा कंडक्टर नियो से कंडक्टर करंट केमिति फ्लो होउछि ना अपवर्ड डिरेक्शन माने ऊपर को फ्लो होउछि पचारिबो दीटा कंडक्टर रो जदि करंट डिरेक्शन सेम रहिला तबे हेले को फोर्स डेवलपमेंट हेबे ना अट्रैक्शन फोर्स पचारिबो दीटा कंडक्टर रे जदि सेम डिरेक्शन ने करंट फ्लो होउछि तबे हेले से कंडक्टर दीटा भितरे अट्रैक्शन फोर्स डेवलपमेंट हबो दीटा कंडक्टर रे जदि अपोजिट डिरेक्शन ने करंट फ्लो होउछि तबे हेले रिपल्शन फोर्स डेवलपमेंट हबो पचारिबो अट्रैक्शन फोर्स केते बेले डेवलपमेंट हबो ना जते बेले दीटा कंडक्टर रे सेम डिरेक्शन ने करंट फ्लो होले दीटा कंडक्टर रे जदि अपोजिट डिरेक्शन ने करंट फ्लो होला तबे हेले रिपल्शन फोर्स प्रोड्यूस हबो कहिलो दीटा कंडक्टर रे केते बेले अट्रैक्शन फोर्स प्रोड्यूस हबो जते बेले दीटा कंडक्टर रे अपोजिट डिरेक्शन ने करंट फ्लो हबो तबे हेले को फोर्स डेवलपमेंट हबो रिपल्सन फोर्स हो तार मैग्नेट्यूड केते ना फॉर्मूला इज इक्वल फोर्स इज इक्वल टू 2 इनटू 10 टू द पावर माइनस 7 इनटू I1 इनटू I2 माने फर्स्ट कंडक्टर रो करंट इनटू सेकंड कंडक्टर करंट डिवाइडेड बाय d ये d कोण ना दीटा कंडक्टर भितर थिबा डिस्टेंस को आमे कहउचे d एथरो तुमको परीक्षा रे प्रॉब्लम आसी पछारिबो कोण ना दीटा पैरेलल कंडक्टर अछि गोटे थरे करंट जाउची 2 एम्पियर आ गोटे थरे जाउची 4 एम्पियर दीटा कंडक्टर अछि मन देखि सुनो गोटे थरे करंट जाउची 2 एम्पियर आ गोटे करंट जाउची 4 एम्पियर से दीटा कंडक्टर भितर डिस्टेंस होउची 4 एम्पियर तबे हेले से कंडक्टर रे केते फोर्स डेवलपमेंट हबो कहिलो वेरी गुड देखो आउ दरे कोज क्वेश्चन टा ध्यान से सुन मो को कहले से अट्रैक्शन फोर्स हो से रिपल्शन फोर्स हो तार मैग्नीट्यूड केते ना 2 इनटू 10 टू द पावर माइनस 7 इनटू I1 इनटू I2 डिवाइडेड बाय d ए I1 कोण फर्स्ट कंडक्टर रो करंट ए I2 टा कोण ना सेकंड कंडक्टर कोण तीटा कंडक्टर भितर डिस्टेंस केते ना d मो क्वेश्चन को कहली मो कहली मो पाखरे गो दीटा कंडक्टर अछि कोटे कंडक्टर रे करंट जाउछि 2 एम्पियर आउ गोटे कंडक्टर अछि से करंट जाउछि 4 एम्पियर से दीटा कंडक्टर भितर डिस्टेंस केते ना 4 तबे हेले केते फोर्स डेवलपमेंट हबो को फोर इंटू टेन टू दि पावर माइनस 7 केमिति कल आंसर कहिलो केमिति कल वेरी गुड 4 कैंसल हो गला 2 इंटू 4 4 इंटू 10 टू दि पावर माइनस 7 ओके टी तमर को ब्रांच मैकेनिकल ना कौन ना इलेक्ट्रिकल हाँ मन देख सुन एक क्वेश्चन गोटे आसो चला देखो करंट फ्लो इन आवर बॉडी गोटे बॉडी रे आमर केतेटा करंट फ्लो होची ना 4 स्टेप होची जते बेले 0 रो 5 मिली एम्पियर करंट फ्लो होची नॉर्मल करंट 5 मिली एम्पियर रो 25 मिली एम्पियर नॉर्मल शॉक लागिवो टिके पचारिबा आम बॉडी रे केते मिली एम्पियर करंट फ्लो ले किछि इफेक्ट देखेबोनी ना 0 रो 5 मिली एम्पियर 5 मिली एम्पियर रो 25 मिली एम्पियर हेले नॉर्मल शॉक लागिवो 25 मिली एम्पियर रो 50 मिली एम्पियर हेले टिके डेंजर शॉक लागिवो जोटा पेनफुल टिके लागिवो आ 50 मिली एम्पियर रो अधिक हेले डेथ होइ जिवो गोटे डेथ होइ जिवो माने गोटे मरि जिवो मनुष्य 0 रो 5 मिली एम्पियर हेले नॉर्मल शॉक 5 मिली एम्पियर रो 25 मिली एम्पियर हेले नॉर्मल शॉक 25 मिली एम्पियर रो 50 मिली एम्पियर पेनफुल शॉक आ 50 मिली एम्पियर रो अबव हेले डेथ हो कहिलो 0 रो 5 मिली एम्पियर करंट हेले कोन हबो 5 हां नॉर्मल 5 मिली एम्पियर रो 25
पचीस रु पचास मिली एम्पियर डेंजर छ पचास मिली एम्पियर रु एबव हेले वेरी गुड ताप हाँ सुनो देखो मो कहली गोटे सक मारिबो केते बेले मारिबो ना किछि वोल्टेज आगे ना करंट आगे मो कहली आगे वोल्टेज आगे वोल्टेज जोगु लोड जोगु करंट फ्लो होबो बुझि पारलो एग्जांपल देखो मो पाखरे इमेजिन करो मो पाखरे गोटे बैटरी अछि मो बैटरी अछि आ गोटे वायर अछि मो कोन कहली करंट फ्लो करिया पई दिटा मिनिमम रिक्वायरमेंट बैटरी रे मो वायर कनेक्ट करले जाकी टच करले करंट मारिबो ना मारिबोनी मु कहली मो पाखरे गोटे बैटरी अछि आ गोटे वायर अछि बैटरी रो पॉजिटिव नेगेटिव को मु कनेक्ट करली वायर रो दीटा एंड रे मु टच करली करंट मारिबो ना करंट मारिबो नी मन कर गोटे 2 वोल्ट बैटरी रो करंट मारिबो ना मारिबो नी 2 वोल्ट बैटरी करंट मारिबो आमो इन्वर्टर बैटरी केते घर रो 12 वोल्ट बैटरी जल छुई में करंट मारियो ना करंट मारियो नी एटा होची लोड ऊपर तम बॉडी रे जदी नॉर्मल बॉडी रे ड्राई स्किन ने छुई लो अलग प्रकार करंट मारिबो जदी ओदा हाथ रे मारलो करंट मारियो जोरिया हां लोड ऊपर डिपेंड करूची हला वोल्टेज ता किंतु परमानेंटली दरकार जो करंट फ्लो करिवो सेम वोल्टेज ना नहीं करंट फ्लो केते बेले करिवो जते बेले तमार आउटपुट रे लोड डिपेंड करिवो जदी गोटे बॉल लगेबो ता पे अलग लोड जदी गोटे कॉइल लगेबो ता पे गोटे अलग लोड जदी कैपेसिटर लगेबो ता पे गोटे अलग लोड सेति पे आउटपुट रो करंट ऊपर डिपेंड करिवो आ से करंट ता केते समय पे लागु सेटा इंपोर्टेंट जानि पेलो भाई देखो तापरे टाइप्स ऑफ करंट करंट केते प्रकार ना करंट होउची दी प्रकार गोटे होची एसी करंट माने अल्टरनेटिंग करंट आ गोटे होची डीसी करंट माने डायरेक्ट करंट कहलो करंट केते प्रकार आ कोन कोन वेरी गुड देखो गोटे होची एसी मींस कोन एसी करंट मन देखि सुन एसी होची कोन ना अल्टरनेटिंग करंट से एसी करंट को किए डिस्कवर करथिले ना टेस्ला बोले गोटे साइंटिस्ट से एसी करंट को डिस्कवर करथिले ए एसी करंट कहा को कहिबा ना जो करंट रो मैग्नीट्यूड आउ डायरेक्शन टाइम रेस्पेक्ट रे चेंज हबो मने कर कोन मु कहली जो करंट रो डायरेक्शन आउ मैग्नीट्यूड टाइम रेस्पेक्ट रे चेंज हो ता माने कोन मु देखिली 10टा बेले मोर गोटे करंट देखौतिला 220 वोल्ट 11टा बेले देखौ 210 वोल्ट कि 215 वोल्ट माने समय अनुसारे तार जदी मैग्नीट्यूड रो किछि परिवर्तन हैला ताकु आमे कहिबा अल्टरनेटिंग करंट माने समय अनुसार ता वैल्यूटा चेंज हे जइबो ताकु आमे कहिबा अल्टरनेटिंग करंट या सिंबल केमिति ना गोटे तीर चिन्ह दबो ता भितरे सर्कल गोटे दबो सर्कल भितरे तीर चिन्ह को कहिबा एसी रो सिंबल सेटा नहले गोटे साइन वेव करी दबो एसी रो दीटा जिनस थाए गोटे होची फेज आ गोटे होची न्यूट्रल एसी रो चारटा जिनस कहली एसी कोन अल्टरनेटिंग करंट डिस्कवर के करथिले टेस्ला एसी रो डेफिनेशन कोन ना मैग्नीट्यूड आ डायरेक्शन जदी समय अनुसार चेंज होची ताकु कहबा एसी सिंबल केमिति रिप्रेजेंटेड करा जाउची ना गोटे सर्कल भितरे गोटे साइन वेव दे दबो सेटा एसी रो सिंबल एसी रो दीटा जिनस थाए गोटे फेज गोटे होची न्यूट्रल कहलो एसी क्यू के डिस्कवर करथिले एसी माने कोन डेफिनेशन कोन एसी करंट रो आ सिंबल को बलिया सेडा एसी करंट सिंबल एसी रो कोन थाए फेज न्यूट्रल ना पॉजिटिव नेगेटिव वेरी गुड आ चारटा क्वेश्चन मन रख एसी रो कोन थाए ना साइकिल थाए एंड फ्रीक्वेंसी थाए
एसी रो किछि साइकिल थाए आउ किछि फ्रीक्वेंसी थाए। एसी रो फ्रीक्वेंसी केते ना 50 हर्ज इंडिया पई, अमेरिका पई केते ना 60 हर्ज। जदि फ्रीक्वेंसी इंडिया रे वेरिएशन होउछि माने चेंज होउछि केते परसेंट ना प्लस और माइनस 3% पचारिबो। एसी रो दुटा जिनस होछि, गोटे होउछि साइकिल गोटे होउछि फ्रीक्वेंसी। पचारिबो इंडिया रो फ्रीक्वेंसी केते ना 50 हर्ज, अमेरिका रो फ्रीक्वेंसी केते ना 60 हर्ज। जदि फ्रीक्वेंसी वेरिएशन होउछि केते ना प्लस और माइनस 3%। एसी रो स्पीड ऑलवेज स्लो रहिबो, कोन पई ना एसी रो जो साइकिल वलिया जाउची जदि गोटे डायरेक्शन जीवो स्पीड तमकु जोरे लागिबो। मु कहिबी जने जोरे गाडी गोटे डायरेक्शन ने जोरे गाडी चलेबो एक्सीडेंट होबो ना स्लो स्लो रे अप डाउन करिको चलेले होबो ना जे सीधा जीवो तार एक्सीडेंट जोरे होबो। सेति पई स्पीड ऑलवेज एसी रो कोन रहिबो स्लो रहिबो। पचारिबो एसी अधिक डेंजर ना डीसी अधिक डेंजर ना सबुठु डीसी अधिक डेंजर। एसी कोन लेस डेंजर आउथरे लॉन्ग ट्रांसमिशन पॉसिबल। एसी रे कोन अधिक बाट तमे ट्रांसमिशन करि पारिबो। केते के भी एसी ट्रांसमिशन करूची एबे थिला हमर 4 वर्तमान हेलानी 765 केबी को एसी कोन ट्रांसमिशन करूची। एसी रे को वैल्यू कैलकुलेशन करा जाउची ना एसी रे आरएमएस वैल्यू को कैलकुलेशन करा जाउची। ये आरएमएस कोन ना रूट मीन स्क्वायर कैलकुलेशन करा जाउची। ए एसी करंट को मेजर करिया पय गोटे इंस्ट्रूमेंट अछि ता ना होची एमआई माने मूविंग आयरन टाइप इंस्ट्रूमेंट। ये मूविंग आयरन एसी भी मापी पारिबो डीसी भी मध्ये मापी पारिबो। चारटा क्वेश्चन आउतरे कहली एसी करंट रो किछि साइकिल अछि आउ किछि फ्रीक्वेंसी अछि। इंडिया रे फ्रीक्वेंसी होची 50 हर्ज, अमेरिका रो फ्रीक्वेंसी होची 60 हर्ज। यदि फ्रीक्वेंसी चेंज होची प्लस और माइनस 3%। एसी करंट रो स्पीड टिके स्लो रहिबो, एसी टिके लेस डेंजर रहिबो। एसी को लॉन्ग ट्रांसमिशन पर्यंत पॉसिबल हेलानी केते के भी ना 765 केबी पर्यंत। एसी रे को वैल्यू कैलकुलेशन करा जाउची ना आरएमएस वैल्यू। एसी करंट को मेजर करिया पय गोटे इंस्ट्रूमेंट लागुची ता ना एमआई इंस्ट्रूमेंट माने मूविंग आयरन टाइप इंस्ट्रूमेंट। कहलो एसी करंट रो को दिनसा पैरामीटर थाए एसी करंट रो कौन दिरे थाए साइकिल आउ फ्रीक्वेंसी। कहलो इंडिया रो फ्रीक्वेंसी केते मो भॉइस सुबुची ना सुबुनी अरे इंडिया रो फ्रीक्वेंसी केते ଆରେ ସାର୍ଟା କହିଲେଣି ତମେ ଏଠି କଣ କରୁଛ କିରେ ମାଲ ଯାଉରା।